तो मैंने भी इस प्रोडक्ट को परचेस किया फ्लिपकार्ट से 120 रुपीज़ में। आइए देखते हैं कि ये मेरे ब्लैक हेड एंड वाइट हेड रिमूव कर पाता है या नहीं कर पाता। इसके साथ में मिलते हैं 4 सक्शन कप्स और इसमें सिर्फ आपको बैटरी लगानी है और ये काम करना स्टार्ट कर देगा। अब मैंने इसको अपने नोज पे और पूरे फेस पे यूज़ किया ताकि मैं चेक कर पाऊँ इसकी क्वालिटी। और मैंने मॉइस्चराइज़र अप्लाई किया था। आपको इसको एक जगह पे 2 सेकंड से ज़्यादा नहीं रखना है। जब मैंने इसको यूज़ किया तो इसके रिजल्ट बहुत ही शॉकिंग थे। इसने मेरी फेस का पूरा ब्लैक हेड एंड वाइट हेड्स रिमूव कर दिया और मेरी स्किन स्मूथ एंड फ्लॉलेस हो गई। ये है इसके आफ्टर रिजल्ट जिसमें मेरे ब्लैक हेड एंड वाइट हेड्स सारे रिमूव हो गए हैं। अगर आपको भी इसकी लिंक चाहिए तो मुझे फॉलो करो और कमेंट में लिंक लिखो, मैं लिंक शेयर कर दूँ।